हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से। और आज दिन की शुरुआत बहुत अच्छे तरीके से हुई। बट आज बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक डे था, मतलब बहुत बिजी डे था। सुबह हमने खाया है डोनट और चाय पी। नेक्स्ट था ऑफिस था, तो वो निकले अपने ऑफिस के लिए। और बस थोड़ी सी मैं मस्ती कर रही थी उनके साथ, क्योंकि थोड़ा सा वीडियो शूट करी थी। वो बहुत ज़्यादा शाई पर्सन है फिर भी उन्होंने थोड़ा सा मैनेज किया। उसके बाद चले गए नेक्स्ट ऑफिस, और मुझे थोड़ा सा किचन का काम था, क्योंकि नेक्स्ट जो कल शाम को सारा सामान लेके आए थे मुझे वो रखना था, तो मैंने उसको अच्छे से अरेंज किया। कुछ मेरे व्रत का भी सामान आया था, तो मैंने सोचा चलो उसको डिब्बे में रख देते हैं, नहीं तो मैं बाद में भूल जाती हूँ। यहाँ पे लाई भी लेके आए थे वो, तो मैंने व्रत का जितना भी सामान था सारा अरेंज किया, अच्छे से रखा। उसके बाद मैं फिर से आ गई अपने ऑफिस, क्योंकि ऑफिस में आज बहुत ज़्यादा काम था। मैं शाम को 7:30 बजे तक काम की हूँ। उसके बाद मेरा बिल्कुल भी कुछ शूट करने का मन नहीं था। नेक्स्ट वापस आए तो समोसे लेके आया। दैट्स इट फॉर टुडे। बाय बाय।